हेलो फैमिली, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लेमन एक्स। तो फैमिली, आज हम लोग खेलने वाले हैं फिर से BGMI, जैसे कि हम लोग रोज खेलते हैं। और आज हमने मैच लगाया है और मैं इस बार S12 के गन से खेलने वाला हूँ। और तो फैमिली, मैं जानता हूँ कि मेरी वीडियो बहुत दिनों से आई नहीं है, तो उसके लिए आई एम रियली सॉरी। और भैया और भाई रिलोड मार गई, लेकिन बंदा नहीं मरा यार। कोई नहीं, चलो अभी और अच्छी तरीके से खेलेंगे। थोड़ी प्रोनेस दिखाएंगे अब खेलने में। लेट्स मेक सम प्रोनेस इन द गेम। ओ यार, शिट फैमिली, मेरा अभी तक एक भी किल नहीं है। सामने वाली टीम बहुत ज़्यादा अच्छा खेल रही है। और चलो, ये ना एक किल तो बड़ा अपना करके ही रहूँगा मैं यार। इसमें S12 के डैमेज क्या ही चल रहा है। 1 किल, पूरा एमो खा गई, पूरी 5 गोलियां पड़ गई इसमें। फिर जाके मरा S12 के से वो बंदा। चलो इस कॉर्नर से जाता हूँ। और कहाँ आ गए 2 किल्स। ओम बढ़िया। यहाँ से मन तो कपड़ा उठा लूँ, पर लेकिन नहीं उठाएंगे नहीं। पूरा गेम ओह शिट यार, मर गया मैं। पर लेकिन कोई नहीं, थोड़ा तो ठीक खेल रहा हूँ। लोड आउट चेंज करूँगा सा। हाँ, ये सही है, एक कम वाला लोड आउट। अब मैं इन बंदों को दिखाऊंगा अपनी दम। हटो, एक को तो मारूंगा। तो फैमिली, मेरे 3 किल्स हो चुके हैं इस समय। थोड़ा हम कॉर्नर से जाएंगे क्योंकि ये रहा बंदा। और जंप। ओके, बच गया। थोड़ी देर तक तो जिंदा ही रहा कम से कम। तुरंत तो नहीं मर गया। और चलो, अभी मेरे को एक एनिमी दिखाए। यार पहले से उसने आके मार दिया। और 17 स्कोर चल रहा है, बुरा स्कोर है, तो कोई नहीं। इसी स्कोर को हमें आगे पहुंचाना है। ओहो, इस वक्त हम लोग लीड में आए हैं थोड़ी भी। आगे नहीं मरूंगा नहीं बे। अरे क्या हो गया ये मेरे बंदे को एकदम से? इनका वहीं चिपका रह गया यार। लैग मार रहा है मेरा गेम थोड़ा बहुत, लेकिन चलो। ओहो, I got I need a kill bro, shit। उसने मेरे को M416 मारा। मेरा M416 मैं भी लेके जाऊँ थोड़ा। अभी तक 7 में S12 कैसे खेल लिए, 7 से खेल लिए। ओ माय गॉड, इतनी लीड उन लोगों के पास है। ओ यार, उन लोगों ने यहाँ पे ग्रुप बना दिया है। थोड़ा हमें भी बम ब्लास्ट करना पड़ेगा अब। ओह, क्या ही बम फेंका यार। आजा हट प्यारे यार। 4 किल से पीछे चल रहे हैं हम लोग उनसे। 4 नहीं 5। आई थिंक हम लोग हार गए ये वाला स्टेडियम पर। कोई नहीं, अब हम क्लासिक मैच लगाएंगे। मैं हर मैच में बोलता हूँ मैं क्लासिक मैच खेलने वाला हूँ, और खेलता नहीं हूँ, इसलिए आज तो जरूर खेलूंगा। इसी जगह पे मेरे को एक और एनिमी इस तरफ दिखता है। मार के गया मैं, उसने मेरी बहुत बुरी हाथ कर दी, पर लेकिन कोई नहीं, मैंने तो उसका किल ले ही लिया आखिरकार। वो लोग जीत गए, हमसे मेरे साफ दिख रहा है यार। 8 किल्स किए मैंने।
मैं तो थोड़ा बहुत ठीक तो खेल ही रहा हूँ। और यार वो लोग दो एक संग आ रहे हैं, हम लोग अकेले जाते हैं हमारी टीम वाले। एक और ग्रेनेड मार ही नहीं पाया। सेकंड हाईएस्ट किल थे हमारे। तो फैमिली अब हम लोग खेलने वाले हैं क्लासिक मैच। और हमने इस बार ये वाला लगा रहे हैं, लिविक लगा रहे हैं। चलो हमने मैच स्टार्ट कर दिया है लिविक का भी। और फैमिली हमारा यहाँ पे मैच स्टार्ट हो रहा है। ओके क्या भाई को देखी मैं यहीं पे उतरने वाला हूँ इसी घर पर। हॉट स्प्रिंग, चलो थोड़ा गरम गरम स्प्रिंग में नहाया जाए। ओए होए गरम, सर्दियों में गर्माहट का एहसास। खड़ा खड़ा क्या देख रहा है बे? दट मेरे को नहाता हुआ देखता है, बदतमीज। ओहो Form up on me. गाइस मैं तो उतर रहा हूँ इसी घर पे। I got supplies. Search for vehicles. और मैं उतर भी गया हूँ, पहली बार उतरा हूँ मैं। यहाँ पर थोड़ी बहुत लूट नहीं दिख रही मेरे को। थोड़ी सी भी लूट है क्या यहाँ पे? मैं मेन बिल्डिंग के ऊपर आ गया हूँ अभी आई थिंक। संभल के। अरे नहीं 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 डू। यहाँ पे मुझे लूट तो दिख नहीं रही यार। ओहो एक एम। ओके है लूट है, थोड़ी थोड़ी लूट है यहाँ पे। ऊपर नहीं थी लूट। हेल्थ मिल जाए। थोड़ी सी भी तो मजा आ जाएगा। इस जगह पर बस यही होता है क्या? आई थिंक मेरे को लगा था कि यहाँ पे कुछ नई नई चीजें भी होती होंगी, जैसे कि उसको मारो। एक गेट खुलते भी है, खुल जाओ। पता नहीं यार। बैक पैक तो मिल गया मेरे को। थोड़ा सा लैग मार, थोड़ा नहीं बहुत लैग मार रहा है। डीपी नहीं
उठा रहा हूँ। यहाँ पर जंप भी हो जाता है कैसे? रे लेकिन ये है कौन सी जगह जाने के लिए? रे और इसके अंदर भी जा सकते हैं यार। इसके अंदर यार मेरे को हेल्थ चाहिए, लेकिन हेल्थ किट नहीं मिल रही मेरे को। देखते हैं। M249 नहीं ले रहा क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ही गोलियां लेती है एक बार में। पेन किलर दिखा लेता हूँ। ओके, थोड़ी हेल्थ किट मिल जाए यार, एक भाई मिल जा। ओ मेड किट मिल गई, चलो अच्छी बात है। यहाँ पे मेरी हेल्थ किट लग गई है फैमिली। ओहो, यहाँ पे मेरे को फर्स्ट एड किट भी मिल गई है। एक और फर्स्ट एड, एक और मेड किट, लेवल 3 का बैकपैक। यहाँ से अच्छी लूट तो कहीं है ही नहीं भाई। शील्ड भी है मुझे मिली। मेरा टीममेट कहाँ गया भाई? नीचे उतर गया क्या वो? नीचे भी उतर सकते हैं? कैसे उतर सकते हैं मेरे को भी देखना। ओह आई थिंक नहीं उतरा वो नीचे। चलो चलता हूँ मैं उसी के पास। मैं तो देखूँ नीचे कैसे उतर जाते हैं। ला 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 ला। वो ऊपर ही है, वो नीचे नहीं उतरा। ये तो एक तरीके का पूरा शहर ही आ गया। मैं तो शहर में ही आ गया। मेरा मैप चेंज हो गया भाई। मैं लेविक मैप के अंदर ही नहीं हूँ। मिरर आइलैंड डिसअपियर्स इन 30 सेकेंड्स। आई थिंक अब मेरे को उतर जाना चाहिए। यहाँ से उतर सकते हैं क्या? There isn't any chance to get. You can jump off the edge, Nimbus Island. Okay. मेरे को जंप मारनी पड़ेगी। मेरा वर्ल्ड इज डिसअपियर। चलो बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं। बढ़िया लूट मिल गई है अपन को। मेरा टीममेट वहाँ पे देखो वो जा रहा। हम लोग निम्बस आइलैंड से नीचे उतर रहे हैं। ये बढ़िया है भाई। मस्त लूट लेके आ जाओ। कोई बंदा भी नहीं होता है ऊपर और मस्त खेल लो। आधा मैच तो भाई तुम्हारा ऊपर ही निकल जाओ विदाउट एनी एनिमी। है क्या? कहाँ बे? आई थिंक उसी के आसपास हैं। वो क्या भाई? शार्क जैसी कोई होगा। टावर वावर होगा शायद। चलो गोलियों की चलने की आवाज तो यहीं से आने पर, लेकिन यार किल नहीं हो पाता एक भी इस चक्कर में। तो लूटना कुछ नहीं है। स्कार रॉयल का एक्सट्रीम मॉडल है, नहीं चाहिए भाई। देखते हैं इस लूट क्रेट में क्या है। एक से तो कुछ भी नहीं मिलता इसमें। ओहो, पहली बार गेट खुला है मेरे पे। बंदूक गोलियां तो चल रही हैं। चलो चलते हैं एनिमी के पास। ओहो, मेरे टीममेट हो रहा। ओके, यहाँ पे मेरे को एक बंदा देखा, मैंने मारा उसे और आई थिंक मेरे ऊपर ही फायरिंग हुई। आई थिंक तवे पर लगी गोली।
मेरे को आवाज आई टुन सी। चेक करते हैं एनिमीज हैं क्या आसपास कोई और। अरे यार अब उस तरफ से आने लगे आवाज, बट मैं नहीं जा रहा। चलो देखना तो पड़ेगा ये कौन सा एनिमी है भाई। मार दिया हट नूबड़ा। तो कोई नहीं, हर कोई मारता ही है बंदों को। मेरे को लूट तो बिल्कुल नहीं चाहिए क्योंकि मेरे पास हेल्थ नहीं है, बस थोड़ी सी हेल्थ है, 2 ही हेल्थ है। लास्ट तक ही लाऊंगा आराम से इजीली। हमारे 3 टीममेट्स जिंदा है, मतलब 8 एनिमीज आर अलाइव। मैच में 1 नंबर सबसे अलग ही खेल रहा है। जो गाड़ी है यहाँ पे, अरे यार मैं भी इसके ऊपर चढ़ा था। चलो ये पत्थर देखना यार, कोई तो एनिमी मिले। और कोई तो एनिमी मिलो यार, मैं बहुत फायरिंग करता हूँ। अब तो कोई एनिमी आ जाओ मेरे को सुन के। अब ऑटो पे डालता हूँ। आई थिंक अब जो भी एनिमी होगा वो आ जाएगा आसपास, और कुछ होगा तो। ओहो टेबल्स, बैठ भी सकते हैं टेबल्स पे क्या? कोई तो होना चाहिए। है क्या? कोई है क्या? मेरे को नहीं लगता यहाँ पे कोई भी है। एनिमी हम लोग जोन नहीं है ना? हाँ हम लोग तो जोन नहीं है। अभी तो बहुत बड़ा जोन है यार, 6 लोग अलाइव हैं। अरे भाई यहाँ पे गोली चली। नंबर 4 के पास चल रही है भाई। मेरे को नहीं दिख रहा यार। आई थिंक नंबर 4 को दिख गया यार। कहाँ है एनिमी? और आप लोगों को दिखा तो कमेंट करके बताइएगा। मेरे को नहीं दिख रहा बस यार। कहाँ? आई थिंक आई गॉट दैट। ओ यार मेरे को जब देखा उन लोगों को भी दिख गया था यार। चलो कोई नहीं, अभी तो 3 एनिमी जिंदा है। उनका तो किल मेरे को। अरे अभी भी कोई है क्या आसपास? आई थिंक किसको देखा नंबर 4 को कोई। कहाँ पे? मैं M4 यूज करूंगा, बहुत हो गया। जब 2 एनिमी बचे इतने बड़े जोन में यार, चिकन डिनर तो होना ही है, पर लेकिन यार बहुत बड़ा ही जोन है ये तो। एनिमी यार पता नहीं पूरे जोन के कौन से कोने में होंगे। अब तो यार बढ़ना चाहिए जोन, अब तो सबसे छोटा हो जाना चाहिए यार। ऊपर जाना भी नुकसानदायक होता है, कुछ होता ही नहीं है ऊपर तो। आई गॉट या 1। सिर्फ एक ही बंदा बचा है और जोन इतना बड़ा, बहुत ज़्यादा ही दिक्कत होने वाली है एनिमी को मिलने में। ओहो आई गॉड बोरा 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 या चिकन डिनर। यो फैमिली हमारा बिना बिना चिकन डिनर हो गया है। और गुरु भैया का है फिनिश 5 मेरे 3। ओके तो ला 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 लू। जरा इन पहाड़ों पे चलते हैं साथ तक। गाना हटा के रखो। पहाड़ों तक जाना ही, पहाड़ों तक।
फुल स्पीड में रन लगाएंगे, बिना कुछ पिए बिना कुछ खाए। We are number 1. अरे यार ये तो बहुत ज़्यादा ही दूर है। वो तो यहाँ से पास से लग रहे थे, लेकिन ये तो बहुत ज़्यादा दूर है सच्ची में। ओ तेरी, यहाँ जाना है मेरे को। नहीं जा पाएंगे भाई इतने से में टाइम में। सारा सामान गिरा दो। सारा सामान तुम्हारा हम लौटाते हैं पबजी वालों, हमें कुछ नहीं चाहिए। आखिरकार +27 सर्वर सेकंड से आगे बढ़े। हमें जाना है लेकिन कौन। ओ ये क्या मिला भाई इतना सारा। चलो बढ़िया बात है ना। चलो लॉबी चलते हैं भाई। तो फैमिली अब हम लोग हमारी वीडियो को बंद करते हैं, मतलब ख़त्म करते हैं। नहीं इग्नोर। तो फैमिली अब हम लोग अपनी वीडियो को ख़त्म करते हैं। तो जब तक आपको टाटा बाय बाय, सी यू लेटर। और फैमिली अब हम लोग आपको मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में। तो हमारे चैनल को जब तक के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कमेंट एंड शेयर कर दीजिएगा, जिससे कि और बेल आइकन पर दबा कर ऑल पर सेट कर दीजिए, जिससे कि आपके पास हमारे आने वाली सभी वीडियोज़ के बारे में सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुँचे। टाटा।